एक बार की बात है। गौतम बुद्ध के पास एक स्त्री अपने बच्चे लेकर रोती हुई आती है और उनसे कहती है कि प्रभु, मैं आपके पास बड़ी आशा लेकर आई हूँ। मैं जानती हूँ कि आपके पास हर समस्या का समाधान है। आपके लिए कुछ भी असंभव नहीं है और आप ब्रह्मज्ञानी भी हैं। कृपया मेरे मृत बच्चे को जीवित कर दीजिए। मैं आपका यह उपकार कभी नहीं भूलूंगी। उस स्त्री को बुद्ध के पास उन लोगों ने भेजा था जो उनसे चलते थे। इंसान कितना भी महान क्यों ना हो, उसके कुछ जलने वाले रहते हैं। उन लोगों का कहना था कि बुद्ध सबको नज़रों में गिर जाए। उस स्त्री के पुत्र का सच में मृत्यु हुआ था, पर वह नहीं जानती थी कि उसका और उसके मृत पुत्र का इस्तेमाल बुद्ध को नीचा दिखाने के लिए किया जा रहा है। उसे तो बस यह बताया गया था कि बुद्ध सच में उसके पुत्र को जीवित कर देगा। वहाँ उपस्थित सभी लोग बुद्ध के उत्तर का इंतजार कर रहे थे। फिर गौतम बुद्ध बोले कि मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर सकता हूँ। बुद्ध की बात सुनकर वहाँ के लोग हैरान हो गए। फिर वह स्त्री बहुत खुश होती है। बुद्ध कहते हैं, तुम्हें एक काम करना होगा। वह स्त्री पूछती है कि क्या काम करना होगा मुझे प्रभु? बुद्ध कहते हैं, तुम्हें एक मुट्ठी सरसों के दाने लाने होंगे। वह स्त्री कहती है कि मैं अभी लेकर आती हूँ प्रभु। बुद्ध कहते हैं, परंतु ध्यान रहे, दाना ऐसे घर से लाना है जहाँ कभी किसी की मृत्यु ना हुई हो। वह स्त्री उसी क्षण सरसों के दाने लेने के लिए अपने गांव चली जाती है। वह अपने गांव के घर घर जाकर पूछती है। उसे सरसों के दाने तो हर घर में मिलता है, परंतु उसे कोई ऐसा घर नहीं मिलता जिसमें आज तक कभी किसी की मृत्यु ना हुई हो। वह स्त्री तुरंत समझ जाती है कि मृत्यु जीवन का एक सत्य है जिसे कोई नहीं बदल सकता। वह स्त्री बुद्ध के पास जाती है और कहती है, मैं इस बात को कहीं न कहीं जानती थी, पर स्वीकार नहीं करना चाहती थी। आपने बिना कुछ कहे ही मुझे इस सत्य से अवगत करा दिया। बुद्ध कहते हैं, जो जन्म लिया है उसकी मृत्यु निश्चित है और यह प्रकृति का भी नियम है। चाहे कोई सुंदर हो या खराब हो, या बूढ़ा हो या मृत्यु हो, सभी को आनी